साथियों, मैं कुछ समय पहले इंग्लैंड में था और वहाँ पर एक बहुत बड़ा कृषि मेला लगा था, तो मैंने एक स्टॉल देखा। उसमें उन्होंने लिखा था कि सिलिकॉन का खेती में करें प्रयोग, जिससे आप कम यूरिया का इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने उन स्टॉल में बैठे हुए एक्सपर्ट से बातचीत की और काफ़ी कुछ पता लगा। वैसे तो हमको मालूम ही है सिलिकॉन का क्या महत्व है खेती में, मगर इस पर स्पेशल वीडियो नहीं की हमने कभी भी। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को ज़रा लंबा देखेंगे, ये इंग्लिश में भी बोलेंगे तो बाद में मैं हिंदी में बताऊँगा कि उन्होंने क्या क्या बोला है। बताया हुआ है मैंने वीडियो में, और कुछ ऐड करना होगा तो मैं उसको ऐड भी करूँगा। आप वीडियो को शेयर भी करना प्लीज़, और साथ में अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब भी करेंगे। वेल फ्रेंड्स, राइट नाउ आई एम इन यूके एंड अ प्रोग्राम इज़ बीइंग ऑर्गेनाइज्ड अंडर द बैनर ऑफ ग्राउंड्सविल, थैंक्स टू डॉक्टर टॉम मैकमिलन फॉर इनवाइटिंग मी टू दिस प्रोग्राम। And while going through the various stalls, I have come across with one stall wherein the slogan is, if you want to reduce fertilizer inputs, talk to us and use silicon. Dan Gulliver, I welcome you to my channel. Thank you very Could much. Could you please explain to the farming community in general of the world, of the globe? Yeah. And in particular to Indian farmers, yeah, how to reduce the fertilizer as suggested by your banner, you see. Okay, so we manufacture and sell a silicon product called SFY. Mm-hmm. So the source of the silicon is it's an orthosilicic acid, mm-hmm. which is the most bioavailable form mm-hmm. of silicon. It doesn't need any work from the farmer to break it down in the tank when he's doing his mix, like a potassium silicate would. Mm-hmm. So it's ready to use straight out of the bottle. It's in a glycol solution, which is a surfactant, so it's okay. already in a wetting agent. Mm-hmm. So you add it to your fertilizer tank, spray it onto your crop. Okay. It's all absorbable through the leaves of the plant. Mm-hmm. And then what the silicon will do is it will translocate to the wall of the cell. Mm-hmm. And it will strengthen the cell wall. Okay. So you'll get thicker stems, you'll get waxier leaves that are thicker and darker green, more photosynthesis, faster growth. And because the plant is uptaking more of what's available, we're running trials at the moment where farmers are reducing their nitrogen inputs. Mm-hmm. We've got trials running on wheat and potatoes where farmers are using the silicon as an insecticide replacement. Okay. Because the cell wall is so much stronger that it prohibits insects from biting, so they move on to weaker plants. Okay. It's good to stop any fungal pathogens from entering the plant. Okay. And yes, in warmer climates like South America, for example, we've been selling there for around 4 years, so crops like corn, rice, bananas, where the climate's quite extreme, so you get extremes of temperature mm-hmm. and humidity, you see a real benefit, and in some instances it could be the difference between getting to harvest or not getting to harvest. Mm-hmm. So could you please tell us how we can replace the nitrogen and the potash and the other fertilizer constituents or yeah, components? Well, the theory behind it is that because the plants are bigger, stronger, better root development, mm-hmm. They basically uptake more. So we're trialing at the moment putting less inputs in there. Mixing silicon in the fertilizer also makes it more bioavailable. So at the moment, for example, on our mixing silicon in the soil also? No, or in the spray form only? In the spray form, the silicon will already be in the soil. Maybe no. Yeah, depending on if they've got sandy or clay soil, mm-hmm. will depend on how available it is, and also if it's in an available form for the plant. Mm-hmm. So this is 100% bioavailable. Everything that you spray on, the plant mm-hmm. can use. Mm-hmm.
And we're trialing on wheat at the moment reductions of up to 20%. So 20%, 15%, 10% and 5% less fertilizer. What reduction? In base fertilizer. Basal dose of nitrogen? NPK. NPK. Yeah. किसान भाइयों, मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी डैन गुलिवर ने मेरे को बताया कि ये सिलिकॉन को कर रहे हैं विभिन्न खेतों में स्प्रे, और साउथ अमेरिका में जहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा है और ह्यूमिड, जहाँ पर आर्द्रता भी ज़्यादा है, वहाँ पर ये अच्छा काम कर रहा है। तो इनका जो मेन थीम है वो कहते हैं कि सिलिकॉन का अगर प्रयोग करते हैं खेतों में तो उसमें फर्टिलाइज़र का प्रयोग, ख़ासतौर पर उन्होंने गेहूँ का एक उदाहरण दिया कि उसमें NPK का जो प्रयोग था वो 20% से भी कुछ नीचे तक कम प्रयोग किया गया और उत्पादकता में कोई कमी नहीं है। सो वी गॉट द सेम प्रोडक्शन व्हाइल रिड्यूसिंग द फर्टिलाइजर एंड यूजिंग द सिलिकॉन, इज दैट? Yes, and we'll have the trial data back around November. Okay. So we'll post it on our website. Where and the send trials it out are being conducted? Which area? Yorkshire. Which is north UK. साथियों, सिलिकॉन जो है ये रेत में भी होता है, मगर जो आपको फार्मुलेशन बाजार से मिल सकते हैं वो होते हैं सिलिसिक एसिड, सिलिकॉन ऑक्साइड, कैल्शियम सिलिकेट, पोटाशियम सिलिकेट। इनको कैसे देना है, कब देना है, इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। अगर आप वीडियो को लाइक करेंगे तो मुझको मालूम हो जाएगा कि आप इसको चाह रहे हैं, और शेयर भी करेंगे। कमेंट में भी लिखिएगा आप, अगर आप इस पे डिटेल और चाहते हैं। फ़िलहाल मैं ये बता दूं कि ये माइक्रो न्यूट्रिएंट से भी हमको कम चाहिए होता है सिलिकॉन, और इसका इस्तेमाल जो है हम स्प्रे में करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, इसकी अपेक्षा कि वो हम सीधे ज़मीन में डालें। सिलिकॉन की पीएच जो है ये 7 है, ये न्यूट्रल होता है, उदासीन है, ना तो ये अम्लीय है ना ये क्षारीय है, और आसानी से ये फसलों में चला जाता है। ज़मीन से लेने में पौधों को थोड़ी सी दिक्कत होती है। ज़्यादातर ये सिलिसिक एसिड के रूप में ही दिया जाता है, और जैसा अभी गुलिवर बता रहे थे कि सेल वॉल को थिक करता है, जो पौधे में विभिन्न कोशिकाएं होती हैं उनकी दीवार होती है, सेल वॉल कहते हैं उसको, ये थोड़ा मोटा कर देता है, जिसके चलते पत्तों का आकार भी बढ़ता है और पौधे जो हैं अच्छे तरीके से जड़ों की सहायता से विभिन्न दिए गए जो होते हैं हम न्यूट्रिएंट्स, चाहे वो NPK हो, चाहे वो DAP हो, सल्फर हो, पोटाश हो, जिंक हो, वो सब अच्छे से तेज़ी से लेना शुरू करते हैं, जिससे पौधे की टिलरिंग भी बढ़ती है और लंबाई भी बढ़ती है। पौधों के पत्तों का एरिया ज़्यादा होने पे क्लोरोफिल उनमें आ जाता है और वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया फोटोसिंथेसिस में बहुत सहायता करता है, जिसके चलते पैदावारी बढ़ती है। दूसरा मैं ये भी कहना चाहूँगा कि क्योंकि सेल वॉल, कोशिकाओं की दीवार मोटी हो जाती है, तो जो कीट पतंगे हैं जो पौधों को नुकसान पहुँचाते हैं, बीमारियाँ फैलाते हैं, उनको अंदर घुसने में उस दीवार में बड़ी दिक्कत होती है, और फंगस के रोग जो फफूंद के रोग हैं वो भी फफूंद अंदर नहीं घुस पाती है। इससे ऐसा भी माना गया है कि सिलिकॉन जहाँ जहाँ स्प्रे होता है तो वो पत्तों में थोड़ा सा मोटापन लाने से, सेल वॉल को हष्टपुष्ट मजबूत करने से पौधे में बीमारियाँ जो हैं ये कम आती हैं। तो ये स्ट्रेस से भी पौधों को बचाता है। पौधे जैसे हीट स्ट्रेस में आ गए, गर्मी में ठंड का प्रकोप हो गया, कई कई बार एक एक महीना सूर्य देवता नहीं निकलते हैं तो बहुत ठंड हो जाती है, कभी पानी खड़ा हो गया खेत में, तो हीट स्ट्रेस, कोल्ड स्ट्रेस या ये जो पानी का स्ट्रेस है, दबाव जो है वो सेल वॉल मोटा होने पे पौधों को बचाता है, जिससे पौधों की पैदावारी में इजाफा होता है। इस पर डिटेल चर्चा हम फिर कभी करेंगे। वेलकम, गुड लक, थैंक यू, सबको ढेर सारी शुभकामनाएं, नमस्कार।